हम बिहारियों के यहाँ हर शनिवार को खिचड़ी चोखा बनता ही बनता है, तो आज मैं वही थाली प्रिपेयर कर रही हूँ। दाल चावल को अच्छे से धो के साइड में रख लेंगे। कुकर में डालेंगे तड़का, जो कि मैंने मेंशन कर दिया क्या क्या डाला है। प्याज, गाजर और बीन्स डाल के अच्छे से भुनेंगे। फिर टमाटर डालेंगे और डालेंगे मसाले। तो मसाले में मैंने यहाँ पे एक्स्ट्रा जो ऐड किया है वो है सांभर मसाला। बाकी जो भी मसाले मैंने लिए थे वो मैंने मेंशन कर दिया। जितना चावल लिया उसका 3 गुना पानी डालो, 1 चम्मच घी डाल के 2 विसिल आने तक कुक कर लो। इसके बाद इसे अपने हिसाब से एडजस्ट कर लो। फिर इसमें लगाएंगे एक तड़का। तो तड़के के लिए हम यहाँ पे लेंगे घी और जीरा। आप चाहो तो इसमें लहसुन और मिर्ची भी ऐड कर सकते हो। मेरे बच्चे खाएंगे इसलिए मैंने मिर्ची ऐड नहीं की। तो बस यहाँ पे खिचड़ी बन के तैयार है। चोखा की रेसिपी मैं नेक्स्ट वीडियो में शेयर कर दूंगी। तो यहाँ पे खिचड़ी, चोखा, अचार, पापड़ की थाली तैयार है।